Hey, welcome back to our channel. In today's video, I will tell you how to set sound and vibration. यानी कि इस फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड, लॉक स्क्रीन साउंड, वाइब्रेट ऑन टच वगैरह सेट कैसे करें। दोस्तों सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग्स में जाना होगा। फ़ोन सेटिंग्स ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड सेटिंग्स को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। वाइब्रेट ऑन रिंग, जब इनकमिंग कॉल आएगा रिंगटोन के साथ साथ फ़ोन वाइब्रेट होते रहेगा। यहाँ से वाइब्रेशन कंट्रोल कर सकते हैं। डू नॉट डिस्टर्ब, इस सेटिंग्स को अगर हम एक्टिवेट करेंगे तो अलार्म के अलावा इस डिवाइस में कोई भी रिंगटोन या वाइब्रेशन नहीं होगा। साउंड मोड से आप इस डिवाइस को रिंगिंग, वाइब्रेट और साइलेंट मोड सेट कर सकते हैं। वॉल्यूम, यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन, नोटिफिकेशन साउंड एंड अलार्म साउंड कंट्रोल कर सकते हैं। अगर किसी भी नोटिफिकेशन साउंड साइलेंट करना है तो इसका वैल्यू 0 कर दीजिए। इन सभी साउंड को आप वॉल्यूम बटन से भी एडजस्ट कर सकते हैं। रिंगटोन, यहाँ से आप इनकमिंग कॉल रिंगटोन और नोटिफिकेशन साउंड चेंज कर सकते हैं। हैप्टिक एंड टोन्स, यहाँ आपको काफ़ी सारे साउंड एंड वाइब्रेशन रिलेटेड सेटिंग्स दिखाई देगा। सिस्टम हैप्टिक, स्क्रीन टच करने से एक हैप्टिक वाइब्रेशन होता है, उसको आप अपने हिसाब से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। हैप्टिक इंटेंसिटी से वाइब्रेशन एडजस्टमेंट कर सकते हो। डायल पैड टोन, फ़ोन डायलर से जब आप नंबर डायल करते हो एक टोन सुनाई देते हैं, उसे आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। लॉक स्क्रीन साउंड, स्क्रीन लॉक करते समय जो साउंड होता है, इस तरीके से आप स्क्रीनशॉट साउंड, डिलीट साउंड और टच साउंड वगैरह ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट, मोड सेटिंग्स, यहाँ से आप वॉल्यूम बटन को मीडिया या रिंगटोन वॉल्यूम के लिए सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फ़ोन में टच साउंड एंड वाइब्रेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।